हेलो गाइस, वेलकम बैक टू न्यू एपिसोड। तो गाइस, वेल डन। वैसे भी आप लोग अच्छा होंगे। तो मैं आया है यहाँ पे हम लोग का बागान पे, क्योंकि यहाँ पे फूल भी लगाया है और आम का पेड़ भी है। तो देख सकते हो आप लोग। हम तो आए हैं, फूल आ गए हैं आम का पेड़ पे। ये भी फूल भी देखो कितने नाइस है। क्या फूल है भाई, कमेंट पे बताओ भाई लोग। मैं आप लोग को अभी घुमा के दिखाऊंगा यहाँ पे क्या क्या हो रहा है। वहाँ पे एक बंदा पानी दे रहा है फूल पे। और इसी फिलहाल यहाँ पे बिल्डिंग चालू हो रहा है बनाने के लिए। लोग है बना रहे हैं। तो गाइस, फाइनली अभी मैं बिल्डिंग के ऊपर जाके आप लोग को भी व्यू कैसा आ रहा है दिखाऊंगा। तो चलते हैं। गिर जाएगा तो खत्म, समझो मर गया। तो भाई साहब, भाई इतना ऊपर भाई साहब।